कैसे हो मेरे छोटे वाले दोस्तों। मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज। आज हम टॉपिक लेने वाले हैं क्लाउड किचन से होने वाली कॉन्टैक्ट लेस डिलीवरी की। कॉन्टैक्ट लेस डिलीवरी से मेरा मतलब है कि जब भी आप अपना खाना ऑर्डर करते हैं स्विगी, ज़ोमैटो, अमेज़ॉन या किसी भी रेस्टोरेंट से, तो आपको जब भी खाना आपके पास आएगा तो आपको खाना लेने के लिए जो भी डिलीवरी बॉय है या डिलीवरी पार्टनर है, स्विगी, ज़ोमैटो, अमेज़ॉन, किसी का भी, उनसे मिलना नहीं पड़ेगा। आपका खाना वो आपके घर के बाहर रख के चले जाएंगे और आप उस खाने को उसके बाद अपने घर में रख सकते हैं। इससे होगा क्या? इससे यही होगा कि आप जो भी आपका फूड डिलीवरी बॉय है उसके कांटेक्ट में नहीं आएंगे। अब ये सब कुछ होगा कैसे, मैं वो आपको बताता हूँ। जब भी आप स्विगी या ज़ोमैटो से ऑर्डर करेंगे अपने ऐप पे, तो उस पर ऑप्शन आता है कॉन्टैक्टलेस डिलीवरी का। इससे जब भी आप लोग जो भी खाना ऑर्डर करेंगे तो सेम वही प्रोसेस रहेगा। जो डिलीवरी बॉय है वो आपका खाना आपके घर के बाहर छोड़ देगा। आपके घर के बाहर वो छोड़ देगा। आप कोशिश कीजिए कि घर के बाहर कुछ अपने एरिया को कुछ साफ़ कर दीजिए, या वहाँ पे कोई टेबल, स्टूल या चेयर या कोई ऐसा कपड़ा रख दीजिए जिससे कि जो डिलीवरी बॉय आएगा उसको मालूम पड़ जाएगा कि आप चाहते हैं कि आप अपना खाना यहाँ पे रखें। आपको जो भी पेमेंट करनी होगी वो तो सारी ऑनलाइन होगी। उसके बाद जब वो डिलीवरी बॉय है, आपको लोकेशन क्योंकि ट्रैक होती है पूरी, कहाँ पे पहुँच गया है, आपके घर के आसपास कहाँ पे, तो आपके घर के पास जब वो पहुँच जाएगा, वो खाना या घर के सामने जब पहुँच जाएगा, जो भी आपने एक बताया होगा अपना एड्रेस, वहाँ पे आपका वो खाना रख देगा। उसके बाद ना वो आपकी डोरबेल बजाएगा। इसके बाद होगा क्या, आपके मोबाइल पे पिक्चर आ जाएगी। पिक्चर आपके जो ऐप है उस पर आएगी और आपको पता चलेगा कि आपका खाना घर के बाहर रखा गया है। उसके बाद आप जाके उस खाने को लेके अंदर अपने घर में आ सकते हैं और आप किसी भी ह्यूमन के कांटेक्ट में नहीं आएंगे और आपको ये बैक्टीरिया जो ये चल रहा है इससे निजात मिलेगा और आप अपने आप को सुरक्षित महसूस कर पाएंगे, क्योंकि इस समय ये समय की मांग है। और आप देखेंगे कि जो ये हमारा क्लाउड किचन का जो सिस्टम है धीरे धीरे और ज़्यादा पॉपुलर होगा। अब लगभग हमारे 135 करोड़ लोग अपने घरों के अंदर ही कैद हैं और अब वो नए नए तरीके ढूंढ रहे हैं अपना टाइम पास करने के लिए। तो ये भी एक तरीका हो सकता है आने वाले फ्यूचर में खाने के लिए, क्योंकि आने वाले जो भविष्य है हमारे टायर 2 और टायर 3 सिटीज़ के लिए, वहाँ पे तो जो ये क्लाउड किचन का बिज़नेस है काफ़ी और ज़्यादा फूलेगा फलेगा। और इस टाइम पे लोग सीख भी रहे हैं। इवन स्विगी और जो ज़ोमैटो हैं, वो जो ग्रॉसरीज़ है उनकी डिलीवरी उन लोगों ने स्टार्ट करना शुरू कर दिया है अपने ऐप से। पहले से भी वो हाइपर प्योर के नाम से ज़ोमैटो अपने ऐप पे आप लोगों को, जो रेस्टोरेंट वाले हैं उनको, तो सामान अपना ग्रॉसरीज़ का बेच ही रहा था। तो देखिए इस तरीके से नए नए सिस्टम्स आते ही जा रहे हैं, क्योंकि ये तो चलता ही रहेगा। जब भी कुछ भी आपकी ज़रूरत होगी या मांग होगी, उस हिसाब से जो भी कंपनीज़ है वो अपने आप को बदल लेंगे। बाकी मेरा एक क्लाउड किचन का कोर्स है, आप उसको परचेज़ कर सकते हैं, जिसमें कि आपको क्लाउड किचन के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी और आप जो आपको पैसा लगाना है बाद में, 1.5, 2, 3 जितना भी आपको लगाना है, उसका जो कैलकुलेशन आप एडवांस में कर पाएंगे और आप बाद में होने वाले नुकसान से बच पाएंगे। तो चलिए मैं वीडियो को एंड करूंगा। इसके अलावा भी अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं या कॉन्टैक्टलेस डिलीवरी के बारे में आपके मन में कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं तो आप मुझे लिख के भेज सकते हैं। और हाँ, अगर आप एक नॉर्मल रेस्टोरेंट वाले भी हैं और आप डिलीवरीज करते हैं, तो आप व्हाट्सएप का यूज़ करके ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। जब भी आपका जो डिलीवरी बॉय है किसी भी कस्टमर के घर के बाहर पहुंचता है, वहाँ से उसे फ़ोटो खींच के उसके व्हाट्सएप पे भेज सकता है। तो सेम थिंग जैसे कि स्विगी, ज़ोमैटो जो बड़े ऐप हैं, आप अपने व्हाट्सएप के थ्रू भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।